शुभाजी आप म्यूट कर लीजिए, वहां घंटी के फोन की आवाज आ रही है। हाँ, गुड इवनिंग। इट्स अ प्लेजर वेलकमिंग यू ऑल इन वर्चुअल सेकेंड एडिशन ओरम सिटी लिटरेचर फेस्टिवल व्हिच इज ऑर्गेनाइज्ड बाय एसजीआर नॉलेज फाउंडेशन। आई एम अदिति मिश्रा, योर एंकर फॉर दिस सेशन। इट इज सेवन सेशन फॉर द डे एंड दिस सेशन इज ऑफ 40 मिनट्स एंड एंड ऑफ द सेशन देयर विल बी अ बजर साउंड। वी विल नाउ बी डिस्कसिंग अबाउट व्हाट हैपेंड टू हिंदू टेंपल। Is Ram Janmabhoomi a trailblazer? With Mr. Arunanand, Madam Vinay Nalwa, Ms. Anne, Mr. Prabhat Kumar. I introduce Mr. Arunanand sir. He is an author and journalist who has authored 6 books so far, including bestsellers known about RSS and the Saffron Surge, Untold Story of RSS Leadership. His latest book was on Ram Janmabhoomi, Truth, Evidence, Faith, which he co-authored. He is founder editor of research and reference website www.thenationalistview.com. He is also research director at Delhi-based Think Tank Vichar Vinay Kendra. We welcome you, sir. Now, I also introduce Vinay Nalwa ma'am. She is an author and columnist. She has a master's degree in social work and a PhD in sociology. She has worked extensively on gender-specific mental health issues also. She has written extensively on various socio-political issues on major media platforms. She has co-authored the book Ram Janmabhoomi, Truth, Evidence, Faith. Her forthcoming book is on the Inquisition and Liberation of Goa. She is a senior fellow with Delhi-based Think Tank Vinay Vichar Kendra. We welcome you, ma'am. Also, I would like to introduce Mr. Prabhat Kumar, sir. He is an owner of Prabhat Prakashan in India, leading Hindi publishing house. It was co-founded in 1958 by Shyam Sundar. They published books in English and Hindi languages. They are the first Indian publisher to bring out Hindi translations of Russian classics, including the works of authors Chekhov, Tolstoy, and Grok. We welcome you, sir. Now, without taking a moment, I shall hand over the session to the speakers. Ma'am, I shall hand over the session to the Vinay Nalwa ma'am. Over to you, ma'am. Thank you, Aditi. As the topic says, what happened to Hindu temples? Well, we know they were destroyed and who destroyed them. But why did Muslim invaders destroy Hindu temples? Why the idols of gods and goddesses desecrated? Why it all happened during the domination of Muslim rulers? Why it was so essential for the invaders to desecrate or destroy temples? Well, I think for this, we need to deliberate on the significance of temples to the Bharatiya culture. And I think that is the reason that made them the target of Muslim invaders. So, well, I think they have always held a unique position. Unlike other cultures of the world, temples in Hindu, according to Hindu cultures, they are considered as sacred as the divine, the God. They are the symbol of synthesis of various arts, values, beliefs in the dharmic way of life. Be it from the selection of the area to the architecture and placing of the deity on the auspicious occasion by the qualified priest, everything is according to the rules and procedures as laid down according to the ancient traditional manuals or building manuals, to ensure purity, perfection, and divinity. Temples have always been seen as a medium to connect spiritually with the Supreme, who is not visible or who is beyond physical. Both temple and deities are considered as a physical manifestation of divine. That is the importance we have for temples in Hinduism. So they also become a medium to raise yourself to a level
through this connect, so that you raise yourself to become a divine an entity yourself. Your quality of life can be enhanced to that level. So more importantly, temple has always been the focus of all aspects of everyday Hindu life, be it religious, be it cultural, be it educational, and be it social. And I think a significant work here, I would like to mention a significant work of Dharampal, Mr. Dharampal, who's while countering the false picture of how education worked before the arrival of British, he has written a book, The Beautiful Tree, which is based on the British accounts of how every village used to have one temple, and that temple used, there was a school attached to every temple where all the students, all the children of the community, they used to attend the school, and the education was taken care by the temple itself. And in addition to this, there were rich temples where the advanced studies used to be conducted and taken care of. So another the similar example evidence is there. It has been given by the archaeologist R. Nagaswamy. He wrote about 10th century inscriptions on the Sundarvarada temple in Kanchipuram, describing that inscription described the administration of the village assembly and the local assembly and the governance of school and colleges. So I think in education also the temple had been involved and related to it. And then there were temples also giving opportunities to people who became selfless by participating in social and philanthropic activities. Then there used to be religious congregations, festivities, musics, dance programs, and spiritual debates and discussion. And we can say if it is located in a faraway place and involves a long journey, then temples used to contribute to the generating employment to the locals, as people used to travel long distance to for their fooding, their clothing, their stay. So that's how the temple used to provide to the economy of the local thing. Then talking about the spiritual and religious significance, the temple is a, I think, concrete representation of the highest values of the belief of Hinduism also, and but how on how life revolves around God, with God as its source, and it reminds us of his constant presence amidst us. And then there was temple was also a medium that it used to give, still gives an opportunity to interact with the manifestation of God. We don't see God, but we see his manifestation. So there was a connect, which was good for the mind and body. Spiritually, it was giving us that connect. So the atmosphere of the temple also used to help the devotees to reflect upon their relationship with the God, away from everyday mundane activities. And it was helping in practicing of dharma. So the temple and the deity placed in it symbolizes a god who beholds certain virtues that are essential part of Hindu culture, and basically a way of life. And through that connect, Hindu life imbibe those virtues that a deity god possess. And the purity that the temple as a sthan of God behold makes it sacred as God himself. And in this context, I think we can look at the importance of Ram Janma Bhumi. And here I would like to quote from the 10th chapter of Ram Janma Bhumi, Truth, Evidence and Faith. It says, Majanam Saryu Tire Kritam Ve Pap Nashanam Darshanam Janma Bhumesh Samaranam Rama Namataha. It says, by having darshana of the Janma Bhumi, or remembrance of the Ram Naam, or bathing in the Saryu river, all sins are destroyed. Another one is, Ayodhya Nagaram Punyam Samritam
वे पाप नाशनम धान्यम विजयस्य मायुष्यम पुण्यम पापहरम फलम. इट सेज ही हु रिमेंबर्स द सिटी ऑफ अयोध्या इज ब्लेस्ड विद वेल्थ रेपुटेशन लॉन्ग लाइफ वर्च्यूज एंड डिस्ट्रक्शन ऑफ सिंस. And just to add to this, let me share some of the relatively unknown records of the British or other foreigners that stand witness to the reverence that Hindu had for the Ram Janmabhoomi and temple and the god and goddesses. It was William Finch, the European traveler. He visited Ayodhya in the 17th century. And he has written in his travel account about the existence of ruins of Ramkot, that was the palace of Ramachandra, and how where the Lord Ram had incarnated thousands of years ago. And he has also stated and talked about the Brahmins who used to record the names of the pilgrims who used to visit the Ram Janmasthan. So, and after William Finch, it was Thomas Herbert who has described Ayodhya in his published work, Some Years Travels into Diverse Parts of Asia and Africa. He mentioned that many monuments, and also the monument which was most memorable to him was the pretty old castle of Ramchandra, which he described as an antique monument built by the Ramachandra some 994,500 years ago. He has also recorded the presence of Brahmins recording the names of pilgrims. Then there was another traveler by the name of Joseph Tiefenthaler. He has written account in the form of a book, Descriptio Indiae, which has a great reputation. And he has also written how Babur caused the place to be destroyed in order to deprive the Hindus of the opportunity to practice their religion there, to practice their prayers there. So how Hindu used to pray during that time was they used to going around three times. They used to take a round of the Bedi, the cradle where Lord Ram was born. And they used to prostrate on the earth. On the 24th of every month, on the 24th of Chaitra, a large concourse of people used to celebrate the birthday of Ram. And he mentioned it as so famous throughout India. So that was the reverence that throughout India, people used to come to Ram Janmasthan to pray and to seek blessings. That was the important. And there was a local oral tradition also about Ayodhya, which was first recorded in writing by Robert Montgomery Martin in 1838. It mentioned that the city was deserted after the death of Ram's descendant Brihadbal, and it was King Vikramaditya of Ujjain who came searching, not only cleared the not even clear the forest and that had covered the ruin, but has re-established it, and he got the Ramgarh fort erected and built around 360 temples. Another account was of Eastwick, who joined Bombay Infantry in 1836, but owing to his talent for languages was soon given a political post, and in 1882 he wrote a book, Handbook of Bengal Presidency, which was published by John Murray in London. So Eastwick also confirms that up to the advent of British rule, that is in 1858, Hindus used to worship in the temple. But when the British crown took over the reins of India, there was a railing was put up, and Hindus were forced to pray outside the premises. And then Eastwick also gave an important account about the Ram Navami fair in 1880 AD, which was attended by 5 lakh devotees. Just imagine the time. At that time, the population of India was not so much. Pardon me. And having 5 lakh devotees at Ram Janmasthan, the temple, so it's really significant, the value that temples, Indian temples, Hindu temples had
So because of why it was like that? Because they were considered as a living heritage of centuries of Bharatiya Hindu culture. They were the symbol of that heritage. So which was helping, which was while making great devotional and emotional connect with the Hindus. So I think if Bharatiya culture has to find its much deserved and much awaited place on global map, then the significance of temples in our cultural context must be understood, and it should be explained to rest of the world. And the temples are not merely religious institutions. I think they are the nerve center of our society, and that's why I think the Islamic invaders attacked and destroyed lakhs of temples. So when we talk about restoring temples, I think it should be looked in the larger cultural context and not from the communal perspective. I give it to Arunji. Okay, maybe Prabhat ji. No, I can start. Okay, please. Thank you. देखिए, वैसे तो डॉक्टर विनय नलवा ने काफी डिटेल में जो है ये बता ही दिया है. डॉक्टर विनय नलवा, आपको म्यूट करना होगा. सॉरी टू इंटरप्ट सर, बट योर वीडियो इज नॉट प्रॉपरली विजिबल. जी, या अभी यस सर, नाउ इट इज. कैरी ठीक. ऑन सर. देखिए, ऐसा है कि वैसे तो डॉक्टर विनय नलवा ने काफी डिटेल में जो है बता दिया है कि मंदिरों, जैसा कि मंदिरों का क्या महत्व है जो है भारतीय जो है संस्कृति में और भारतीय जीवन में. मैं इसी बात से जो है वो थोड़ा सा आगे बढ़ते हुए, यही कारण था कि जो मुस्लिम इन्वेडर्स थे उन्होंने भी, और बाद में जो वेस्ट से, चाहे वो पुर्तगीज थे, चाहे वो डच थे, चाहे वो अंग्रेज थे, तो उन्हें मालूम था कि जो सांस्कृतिक प्रतीक हैं, वट एवर आर द कल्चरल सिंबल्स, और जो हमारा कल्चर के कोर में है उसके ऊपर अटैक करेंगे तभी हम लोग जो है इतने विशाल देश के ऊपर जो है वो राज कर पाएंगे. तो समाज का मनोबल तोड़ने के लिए, समाज को जो है बड़ा डिमोरलाइज करने के लिए इन मंदिरों को तोड़ा गया. ये एक बड़ा कारण था. जो लूटमार करनी थी उन्हें वो तो था ही, और तीसरा एक बड़ा कारण ये था कि देखिए, हम पिछले साल भी जब इस विषय पे चर्चा हुई थी, और ये जो किताब है राम जन्मभूमि ट्रुथ एविडेंस फेथ, ये जब मैं और डॉक्टर नलवा दोनों कर रहे थे तो हमें इस चीज का भी एहसास हुआ कि ये जो लड़ाई है, ये जो सारा संघर्ष हुआ है, ये सिविलाइजेशनल वैल्यूज का, ये सभ्यताओं का आपसी संघर्ष है. सभ्यताओं के जो मूल्य हैं उनका संघर्ष है. एक तरफ वे मूल्य हैं जो ये कहते हैं कि हमारे हिसाब से चलोगे तो ठीक है, नहीं चलोगे तो को एग्जिस्ट नहीं कर सकते जो है. या तो हमारे धर्म में परिवर्तित हो जाओ, और जैसे इस्लामी आक्रांताओं ने किया, कि और जो दूसरे धर्म के जो धर्म स्थल है उनको तोड़ा, तो कमोबेश जो है वो बड़े पैमाने पे, थोड़ा उन्होंने थोड़ा ज्यादा ब्लंट तरीके से किया. बाद में क्रिश्चियन मिशनरीज ने थोड़ा ज्यादा सोफिस्टिकेटेड तरीके से किया. तो मैं थोड़ा सा एक जो भी हमारे व्यूअर्स हैं और जो करंट जनरेशन, हमारी प्रेजेंट जनरेशन, जो आने वाली जनरेशन, ये बड़ी हैरानी की बात है कि हमारे यहाँ टेक्स्ट बुक्स में भी ये नहीं पढ़ाया जाता कि जब हम गजनी, गौरी, बाबर इसके बारे में बात करते हैं तो जरा ये भी तो बताना चाहिए ना कि कितने मंदिर इन लोगों ने तोड़े और कैसे हिंदू संस्कृति पर प्रहार हुए. तो मैं आपसे थोड़ी सी जानकारी शेयर करूंगा कि जो किस तरीके से, और ये बड़ी शॉकिंग जानकारी है, और इससे भी शॉकिंग बात यह है कि ये पब्लिक डोमेन में अवेलेबल है. और मतलब ऐसा नहीं है कि मैंने कोई बड़ी आर्काइवल रिसर्च की है इसके ऊपर जो है. तो पहले तो मैं आपको ये बता देता हूँ कि एक बहुत अच्छी किताब, हालांकि जो ऑथर्स होते हैं वो दूसरों की किताबों को प्रमोट नहीं करते, लेकिन एक बहुत अच्छी किताब है जो आप लोगों को जरूर पढ़नी चाहिए, वो है हिंदू टेम्पल्स व्हाट हैपेंड टू, और ये सीताराम गोयल जी जो है उन्होंने, उनकी लिखी हुई पुस्तक है, दो वॉल्यूम में है. वैसे ये ऑनलाइन भी अवेलेबल है,
पीडीएफ भी इसकी अवेलेबल है, पर आप खरीद के पढ़ेंगे तो आपको उसमें मजा आएगा जो है। लेकिन एनीवे तो ऐसा है कि ये पुस्तकें कुछ और पुस्तकें हैं, तो मैं सबसे पहले ये जो अटैक शुरू हुआ मंदिरों पे 712 जो है एडी में, और समझ लीजिए आज से करीबन 1300 1350 साल पहले जो है, वो लगभग 1400 साल पहले आप कह सकते हैं। सबसे पहले मोहम्मद बिन कासिम जो है वो सिंध में आए, और उन वहां से ये सारा शुरू हुआ। ये उन्होंने सिंध में जो है राजा दाहिर की फौज जो है वो बड़ी वीरता से लड़ी, और उसके बाद जब मोहम्मद बिन कासिम जीत गए तो उन्होंने एक के बाद एक हिंदू टेम्पल्स जो है वहां पर बड़ी तादाद में हिंदू मंदिर तोड़े। फिर उसके बाद लगभग 125 साल के बाद महमूद गजनवी जो है वो आए, और उन्होंने राजा जयपाल को हराया यहाँ पर, और 1008 में जो है वो उन्होंने कांगड़ा में जीत हासिल की, 1011 में थानेश्वर को जीता, जहाँ पे कि उन्होंने बड़ी संख्या में हिंदू मंदिर जो है वो तोड़े। मैं ये जगहों के नाम आपको इसलिए बता रहा हूँ कि ये सिर्फ मसला अयोध्या मथुरा मथुरा या काशी का नहीं है, ये देश भर में यही स्थिति हुई। और इसमें जब गजनवी ने बहुत प्रसिद्ध हिंदू मंदिर था चक्र स्वामी मंदिर, उसको भी तोड़ा, 1025 में उसने सोमनाथ मंदिर को तोड़ा गुजरात, जो 1947 के बाद फिर दोबारा सरदार पटेल के कारण बना, हालांकि पंडित नेहरू का पूरा प्रयास था कि ना बने। और जब उसने सोमनाथ मंदिर को तोड़ा तो उसने जो मुख्य उसकी जो मूर्ति थी उसको कई टुकड़ों में जो है तोड़ा। ये जो टुकड़ों में तोड़ने का और ये जो सार्वजनिक प्रदर्शन होता था, ये एक तरीके से हिंदुओं को संदेश देने का प्रयास था कि आप शौर्य और पराक्रम की परंपरा के नहीं हो, आप तो सिर्फ करुणा और दया की परंपरा के। लेकिन ये जो 5 अगस्त 1992 को राम जन्मभूमि का शिलान्यास हुआ, उसने एक बार पुनः ये स्थापित कर दिया कि हम जो है उसी शौर्य और पराक्रम की परंपरा के वाहक हैं, जिस शौर्य और पराक्रम की परंपरा के बारे में लोग ये सोचते थे कि हमारे में नहीं है, हमने 500 साल तक जो है उसके लिए संघर्ष किया। फर्क सिर्फ इतना है कि हमने अपने मूल्यों को नहीं छोड़ा, हम ये साम दाम दंड भेद वाली नीति में विश्वास नहीं करते। यही हिंदू समाज का जो है वो मुझे लगता है कि सबसे मजबूत पक्ष भी है, और ये बने रहना चाहिए। इसके बाद हम आते हैं साहब कि मैं एक आपको कोट जो है वो पढ़ के सुनाता हूँ, और उससे पहले लेकिन ये बता देता हूँ कि जो गजनी में से जब महमूद आए यहाँ पर, उन्होंने मथुरा में 1000 मंदिरों को जलाया कम से कम, कन्नौज के आसपास 10,000 मंदिर जो है उन्होंने तोड़े और ध्वस्त कर दिए। उनके एक और उत्तराधिकारी थे, उनका नाम था इब्राहिम, उन्होंने जो ये गंगा यमुना का दुआब का इलाका है जो है और मालवा का जो रीजन है उसके अंदर 1000 टेम्पल्स जो है 1000 मंदिर तोड़े। उसके बाद मोहम्मद गौरी साहब आए, उन्होंने 1000 वाराणसी में अकेले 1000 मंदिर जो है वो तोड़े और ध्वस्त किए, और तोड़े का मतलब ये है कि अपमान किया, खंडित किया जो है, मूर्तियों को पैरों से जो है वो तोड़कर जो है इधर उधर वो किया, और सामने हिंदुओं को खड़ा करके ये किया कि देखो मैं तुम्हारे जो है जिनको तुम पूजा करते हो, जिनके लिए तुम अपने प्राण देने को तैयार रहते हो, जिनके लिए जीते हो, जिनके लिए मरते हो जो है, उनका मैं क्या हाल कर। ये पूरी प्रक्रिया सिर्फ इसलिए थी कि ये इस पूरे देश को इस्लामिक जो है ना उम्मा में कन्वर्ट कर दिया जाए, ताकि वो सारे के सारे जो है इस्लाम में कन्वर्ट हो जाए, ये दिखाने का प्रयास था। उसके बाद कुतुबद्दीन ऐबक साहब आए, उन्होंने दिल्ली के अंदर जो देश की राजधानी है, आज जो है देश की राजधानी है, 1000 मंदिरों को हाथियों से जो है तुड़वाया, हाथियों का इस्तेमाल किया उसे तुड़वाने के लिए जो है, क्योंकि मंदिर बड़े मजबूत थे तो जंजीरें बांध कर हाथियों ने खींचा उनको जो है, दे पुल डाउन दोस टेम्पल्स। अली आदिल शाह साहब बीजापुर के जो है वेस्टर्न पार्ट जो है, उन्होंने कर्नाटक में कम से कम जो है 300 से 400 मंदिर तोड़े। एक और मैं जो मिथ जो है ना ये सूफी परंपरा को लेके बड़ा, उसको भी जरा तोड़ना जरूरी है। एक सूफी थे साहब, उनका नाम था कईम शाह, उन्होंने तिरुचिरापल्ली में साउथ इंडिया में 12 मंदिर कम से कम तोड़े, ये सब डॉक्यूमेंटेड है। और इसके बाद जो है एक और, ये जो मैंने सूफी का कहा जो है, ये दिल्ली में भी बड़े फंक्शन होते हैं उसको लेकर, अमीर खुसरो साहब है ना,
बड़े ही गंगा सो कॉल्ड गंगा जमुनी तहजीब के जो बड़े सिंबल माने जाते हैं। तो मैं जरा ये बता देता हूँ आपको कि उन्होंने क्या कहा कि वो मतलब अमीर खुसरो जो है, जब उन्होंने जो है वो खिलजी को जो है मंदिर तोड़ते हुए सब कुछ करते हुए देखा, तो वो ये लिखते हैं जिसका एक अंग्रेजी तर्जुमा मैं आपको पढ़ के बता रहा हूँ। व्हेन जलालुद्दीन खिलजी रॉट हैवॉक एट जैन, जैन एक स्थान था, ए क्राई रोज फ्रॉम द टेम्पल्स एज इफ ए सेकेंड महमूद हैड टेकन बर्थ। द टेम्पल्स इन द एनवायर्स ऑफ दिल्ली, दिल्ली में जो मंदिर तोड़े जा रहे थे, वर बेंट इन प्रेयर्स एंड मेड टू डू प्रोस्ट्रेशन, यानी कि जलालुद्दीन खिलजी के शौर्य के सामने ये सारे मंदिर जो है घुटने टेक कर जमीन पर नाक रगड़ रहे थे जो है उस जलालुद्दीन खिलजी के सामने जो है। ये अमीर खुसरो साहब का कहना है। अगली बार जब आप अमीर खुसरो साहब की छाप तिलक सब छीनी या कुछ सुनेंगे तो जरा ध्यान रखिएगा ये। व्हेन द टेम्पल ऑफ सोम, अब वो कहते हैं व्हेन द टेम्पल ऑफ सोमनाथ वाज डिस्ट्रॉयड एंड इट्स डेबरीज थ्रोन इनटू द सी टुवर्ड्स द वेस्ट, ठीक है, तो उस समय अब खुसरो साहब क्या कहते हैं, सो द टेम्पल ऑफ सोमनाथ वाज मेड टू बाउ टुवर्ड्स द होली मक्का, मक्का की तरफ उस सोमनाथ के मंदिर को हमने झुका दिया। एंड द टेम्पल लोअर्ड इट्स हेड एंड जम्प्ड इनटू द सी, वो मंदिर अपना सर झुकाकर समुंदर के अंदर शर्म के मारे कूद गया। सो यू मे से दैट द बिल्डिंग फर्स्ट सेट इट्स प्रेयर्स एंड देन हैड अ बाथ, यानी कि वो सोमनाथ का मंदिर एक इस्लामिक उसमें कन्वर्ट हो गया। अब आप ये कह सकते हैं जो हमने उसको तोड़ा और समुंदर में फेंका, उसका मतलब ये है कि पहले हमने उसे पहले उसने मक्का तरफ झुक के जो इबादत की, उसके बाद उसने अपने आप को पवित्र किया, वो पहले अपवित्र। तो साहब ये जो है, ठीक है ना, एक मैं कोट आपको पढ़ देता हूं खत्म करने के लिए। ये सीताराम गोयल जी की किताब में से कोट है। द टेम्पल्स वर अटैक्ड ऑल अलोंग द वे एज द आर्मीज ऑफ इस्लाम एडवांस्ड, ये 300-400 सालों की बात है। दे वर रॉब्ड ऑफ देयर स्क्रिप्चरल वेल्थ, जो स्क्रिप्चर्स वहां पर थे हमारे टेक्स्ट थे, पुल्ड डाउन, लेड वेस्ट, बर्नट विद नेप्था, ट्रोडन अंडर हॉर्सेस हूफ्स एंड डिस्ट्रॉयड फ्रॉम देयर वेरी फाउंडेशन टिल नॉट अ ट्रेस ऑफ देम रिमेन्ड, दिस इज वट हैपन टू अवर टेम्पल एंड दैट इज वाई रिस्टोरेशन ऑफ राम जन्म भूमि, ये सारे सिंबल्स हैं कल्चरल रेनेसांस के, हमारे को जो है उन टेम्पल्स को रिस्टोर करना ही होगा। जोर जबरदस्ती से नहीं करेंगे, करना चाहें तो कर भी सकते, लेकिन करेंगे नहीं, क्योंकि सवाल यह कि अगर ऐसा किया तो फिर हमारे में और उन इस्लामी आक्रांताओं में कोई फर्क नहीं है। और एक चीज और ध्यान में रखने की यह है कि मुझे लगता है एक डिबेट और डिस्कोर्स इस पर भी होना चाहिए कि जो भारतीय मुसलमान है, हम ये क्यों प्रिज्यूम करके चल रहे हैं कि वो इन मंदिरों के खिलाफ है। अल्टीमेटली आज से 3-4 पीढ़ियां पहले सभी राम भरोसे ही थे, हमारे यहाँ हिंदुस्तान में 99% तो कन्वर्टेड मुसलमान, तो इसलिए एक फर्क सिर्फ ये कि उनके पास प्रोग्रेसिव एक लीडरशिप की कमी है। तो हमारे को हमारे इस समाज में रहते हुए हमारी ये जिम्मेदारी भी बनती है कि अपीजमेंट करने के बजाय, तुष्टिकरण के बजाय प्रोग्रेसिव मुस्लिम लीडरशिप को जो है वो नर्चर करें। और कुल मिलाकर ये है कि ये मंदिरों का मसला सिर्फ जो है एक आध मंदिर का नहीं है, ये कल्चरल रेनेसांस का मसला है, ये सांस्कृतिक राष्ट्रवाद का मसला है। तो इसलिए मेरा तो मानना ये है कि रिस्टोर होने चाहिए, राम जन्मभूमि एक अच्छी पहल है, और आई थिंक ऑन दैट लाइन्स वी कैन गो अहेड। थैंक यू। आपके जिम्मे जो है अंतिम वो है, क्योंकि अल्टीमेटली सारी चीज प्रकाशक के हाथ में ही होती है हम लोग जितने मर्जी व्याख्या धन्यवाद कर अरुण लें। जी, ये जो विषय आपने लिए ये बहुत महत्वपूर्ण है, क्योंकि तो राम जन्मभूमि और ट्रेल ब्लेजर वाकई ये एक नए युग की शुरुआत है। जो अतीत में गलतियां हुई, जो कुछ जानबूझकर किया गया, उसको परिष्कार करने का मार्ग प्रशस्त हुआ है। श्री राम जन्मभूमि में श्री राम मंदिर का भव्य श्री राम मंदिर का निर्माण होना हमारे गौरव और अस्मिता का पथ प्रशस्त करने का काम है। एक ऐसा काम है जिससे हमारा आत्मसम्मान बढ़ेगा और हिंदू गौरव जागृत होगा। मंदिर
हमारे सामाजिक जीवन की धुरी रहे हैं, केंद्र रहे हैं। और जैसा भी अरुण जी ने कहा, मुस्लिम आक्रांताओं ने ये कुत्सित काम केवल इसीलिए किए कि वो हमारी सामूहिकता, हमारी सामाजिकता उसको नष्ट भ्रष्ट कर दें। इसलिए उन्होंने हर वो काम किया जिससे भारतीय धर्म दर्शन संस्कृति नष्ट हो जाए। तो उनको लगा ये श्रद्धा और आस्था के केंद्र हैं हिंदू मंदिर, तो सबसे पहले इनको समाप्त किया जाए। जैसे वो बताते हैं कि मंदिर की मूर्तियां तोड़कर, पैर से तोड़कर वो कहते हैं कि देखो तुम्हारे भगवान को हम क्या कर रहे हैं, भगवान है तो आके रोके हमको। तो हिंदू हमेशा इस प्रकार से इन आघातों को झेलता रहा है, पर अब हिंदू चेतन हुआ है, जागृत हुआ है, और मुस्लिम समाज में भी एक ये बात बैठ गई है कि इस विवाद से कुछ होने वाला है नहीं। के मोहम्मद उन्होंने इस राम जन्मभूमि में राम मंदिर के होने के प्रमाण को स्थापित किया, और उन जैसे अनेक मुस्लिम विद्वान अब इस बात के लिए तत्पर हैं कि जो विकृतियां हुई, जो गलतियां हुई, उनको सुधारने का समय आ गया है। तो मुझे लगता है कि ये जो हिंदू मंदिरों की जो स्थापत्य कला और सौंदर्य बोध का जो वो अद्भुत और अप्रतिम प्रसंग था, उसको भी मुस्लिम लोगों को लगा कि ये इतने सुंदर मंदिर उन्होंने बनाए हैं, इनकी कला को नष्ट कर दो ना, समाप्त कर दो, आने वाली पीढ़ियों को मालूम ही नहीं पड़ेगा कैसे थे। तो वो उस धरोहर को संरक्षित करने का काम अब शुरू हुआ है, और अतीत की भूल और गलतियों को परिष्कार करने का ये जो प्रसंग प्रारंभ हुआ है, मुझे लगता है कि अभी अरुण जी ने और मेलवा जी ने पुस्तक लिखी है ये राम जन्मभूमि ट्रुथ एविडेंस ऑफ फेथ, तो ऐसे जो ये काम हुए हैं, सीताराम गोयल जी तो इस मामले में लीजेंड हैं, उन्होंने जो लिखी पुस्तक वो तो अद्भुत है, पर आम समाज को ये पता नहीं है। दुर्भाग्य है कि ये जैसे बताया पब्लिक डोमेन में होने के बावजूद ये जानकारी है नहीं और बताई नहीं जाती, इस बात का संकोच हम कर रहे हैं, हमारे गौरवशाली अतीत को हम लोग बिल्कुल भूल जाएंगे, उसको हमको जागृत करने की, उसको स्मरण करने की आवश्यकता है, ताकि कभी भविष्य में इस परिस्थिति में हम ना आए जो हमने पिछले 200-300 सालों में झेली। तो ये समय अंतरावलोकन का है, अपने आप को जागृत करने का है कि हाँ ये जो ऐसे काम हुए हैं उनको ठीक किया जाए, और ये जो ऐसे दानवी कार्य हुए हैं मुस्लिम समाज में मुस्लिमों द्वारा, उनको उन आक्रांताओं की गलतियों को अब वर्तमान के मुस्लिम समाज को परिष्कार करने के लिए तत्पर होना चाहिए, और बिना विवाद के इनके लिए खुद आके कहना चाहिए कि हाँ ये गलतियों को ठीक किया जाए। कोर्ट तो जो अपना करेगा करेगा, उसमें सालों लग जाएंगे। मुझे लगता है कि ये बहुत अच्छा एक अच्छी शुरुआत हुई है भारतवर्ष के लिए, तो आने वाले समय में और इससे बेहतर परिणाम आएंगे, और इससे समाज में समरसता बढ़ेगी। जो हिंदू मुस्लिम में जो बटाव है, जो खाई खिंच गई है, ये पड़ जाएगी, क्योंकि विवाद के केंद्र तो यही हैं। जब ये विवाद ही नहीं रहेंगे तो ये एक समरसता का जो हम बात करते हैं वो यथार्थ रूप ले पाए। तो मुझे तो इतना कहना है कि इस प्रसंग को आगे बढ़ना चाहिए और समाज में चिंतन होके इसका विवाद को सुलझाने का काम होना। आपने मुझे बुलाया, मैं बहुत आभारी हूँ आपका, धन्यवाद। Thank you so much for this wonderful session. It was pleasure having such eminent speakers today for the session. I also extend my gratitude to the publisher Prabhat Prakashan. On behalf of Orange City Literature Festival, we sincerely express our gratitude towards your acceptance for this session and knowledge shared with us. Our next and last session for the day is from 6 p.m. with Sarbpreet Singh on Let's Talk About Night of the Restless Spirits. Thank you. So viewers, please stay. Years of existence. Two universities.
23 educational institutes, offering 137 courses. Thai Sony Group of Institutions, a vision beyond.